أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وصحبه المنتجبين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين قال مولانا حسين بن علي عليهما الصلاة والسلام ألا وإن الدعي من الدعيا قد ركزني بين اثنتين بين السلة والذلة وهيهات من الذلة وقال المولاتي زينب بنت علي بن أبي طالب عليهم السلام اكد كيدك واجهد جهدك فوالله الذي شرفنا بالوحي والكتاب والنبوة والانتخاب لا تدرك مدنا ولا تبلغ غايتنا ولا تمحو ذكرنا درود پڑھ دیجئے محمد بہرحال چونکہ آخری تقریر ہے لہذا اس اعتبار سے خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا کہ شہزادی کے تین خطبات کو مد نظر قرار دیا گیا تھا. ایک وہ خطبہ کہ جو آپ نے کوفے کے لوگوں کے مابین عاطلی نے امام حسین کے مابین دیا جو درواقع بد دعا تھی, اور اسی طرح سے دو وہ خطبے اور بیانات ہیں جو شہزادی نے ظالم کے دربار میں دیے اور اس بات کا اعلان کیا کہ کلمہ حق کو ظالم جس قدر بھی مٹانا چاہے پروردگار مطالعہ سے عیا کرتا ہے اور آشکار کرتا ہے. انشاءاللہ آج خطبے کا جو آخری حصہ باقی رہ گیا ہے اس میں آپ بخوبی اس بات کو دیکھ پائیں گے, اور مسلسل جو سرنامہ کلام میں شہزادی کے جملات پیش کر رہا ہوں اس میں بھی اسی بات کو پیش کیا گیا ہے. بلند آواز سے درود پڑھ دیں محمد اللہ. سورہ مبارکہ نحل کی آیت نمبر 5 کا ابتدائی حصہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق. پڑھیں میرے ساتھ اس کو. ما عندکم ینفد, ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق. جو تمہارے پاس ہے اس نے ختم ہو جانا ہے, لیکن جو کچھ رب تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے اس نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے باقی رہنا ہے. جس شہزادی کے جملے کو مسلسل میں نے سرنامہ کلام میں آپ کی خدمت میں پیش کیا, شہزادی خطبے کے آخر میں یہی فرما رہی ہے کہ قیدک وجہد جہدک, جتنی طاقت لگا سکتا ہے یزید لگا لے, جتنی قدرت سجا سکتا ہے سجا لے, جتنا ظاہری اعتبار سے ہمیں سختیوں میں مبتلا کر سکتا ہے کر لے, لیکن فاطمہ کی بیٹی کا اور حسین کی بہن کا یہ بیان سن لے لا تدرک مدنا, تو ہماری بلندی تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا. لا تبلغ غایتنا, تو ہمارے مقام اور مرتبے تک نہیں پہنچ سکتا. اور سن علی, وہ فاطمہ کی بیٹی یہ اعلان کر رہی ہے,
ला तमहु ज़िक्रना, तू हमारे जिक्र को कभी नहीं मिटा सकता, इसलिए कि ये हमारा जिक्र नहीं है, खुदा का जिक्र है। और कुरान करीम वाज़े तौर पर बयान कर रहा है इंसानों ने फना हो जाना है, रब को बका है, और हर उस शय को कि जो अपना राबता रब से जोड़ ले उसके लिए हमेशा हमेशा के लिए बका है। एक बुलंद आवाज से दुरूद पढ़ते मोहम्मद भाई। अगर मैं और आप वाकई जिंदगी चाहते हैं, हमेशा हमेशा के लिए इज्जत चाहते हैं, आइए अपनी जिंदगी को इलाही बना दें। बहरहाल गुफ्तगू का चूंकि आखिरी हिस्सा है, मैं चाहूंगा बातों को समेट कर समराइज्ड कुछ जैसे कह सकते हैं टिप्स जिंदगी गुजारने के बेहतर रास्तों की जानिब आपकी तवज्जोह को मबजूल कर सकूँ। इंशाल्लाह तवज्जो से समाअत फरमाइएगा, और जो अहबाब नोट करना चाहें खुदा रहा थोड़ा सा इस सिलसिले में गौर व फिक्र करें, परवरदिगार मुताल मेहरबानी फरमाएगा और हमारे लिए रास्तों को आया और आश्कार करेगा। दिलों की बेदारी के लिए बुलंद आवाज से दुरूद पढ़ दें मोहम्मद और आला। साथ है मेरे भाई, हाँ साथ है। इंसान मजमुआ है जिस्म और रूह का, ठीक है मेरे भाई। एक तरफ से तबीयत है इंसान का, एक नेचर है, एक इस जिस्म की कैद में इंसान बहरहाल महसूर है, और दूसरी तरफ से इंसान के पास परवरदिगार मुताल ने फितरत दी है। लफ्ज़ मैंने बदल दिए, जिस्म और रूह के बजाय तबीयत और फितरत। तवज्जो चाहता हूँ, तीन कुरान करीम की आयात हैं कि जिनमें कुछ ऐसे कलाम को शुरू किया गया और इशारा किया गया है तौहीद फितरी की जानिब। अभी मैं माना कर रहा हूँ, तफसील आपकी समझ में आ रही है। तीन कुरान करीम की आयत है जिसमें इंसान की इस कैफियत को पेश किया जा रहा है, और ये आयत यहाँ से शुरू हो रही है। तीनों में ये वर्ड रिपीट हो रहा है, इज़ा मस्सल इंसाना अज़ुर्रो या ज़ुर्रुन। इंसान की एक कैफियत को बयान किया जा रहा है। तीनों आयतों का शुमारा पेश कर रहा हूँ, मेरे पास वक्त नहीं है कि मुकम्मल तर्जुमा पेश करूँ। जो अहबाब इस सिलसिले में काम करना चाहे अपने तौर पर देख लें। मजलिस अज़ीज़ों, मेरे और आपकी भूख मिटाने के लिए नहीं है, भूख बेदार करने के लिए है। इंसान की रूह जिस तरह जिस्म जब बीमार हो जाए तो उसे भूख नहीं लगती है, इसी तरह से रूह है इंसान है, अगर बीमार हो जाए तो उसे भूख नहीं लगती, उसे इल्म का शौक नहीं होता। मैं और आप आते हैं इसलिए फर्श अज़ा पर है ताकि परवरदिगार मुझे और आपको शिफा अता करे, फकत जिस्म को नहीं रूह को शिफा अता करे। जब जिस्म सेहत के साथ होता है, तंदुरुस्ती के आलम में होता है, कैसे भूख लगती है उसे। वक्तन फवक्तन मैं और आप खाना तनावुल करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह कितना जुल्म करते हैं इस हजरत मेदे पर। माकूल अफराद अजीज दिन में दो मरतबा खाते हैं, शायद रिवायात से भी यही बात समझ में आती है, इंसान दिन के आगाज में और रात के आगाज में इस हजरत बदन को चार्ज करे। लेकिन मैं और आप माशाल्लाह मुसलसल चार्ज करते हैं। वो जो कंप्यूटर के माहिरीन है और जो एसेसरीज के माहिरीन है वो कहते हैं अगर आप लैपटॉप को ज्यादा चार्ज करेंगे तो चार्जर खराब हो जाएगा, लैपटॉप की बैटरी भी जो है वो ज़ईफ़ हो जाएगी। जिसमें इंसानी के साथ बहरहाल मैं और आप यही करते हैं, आइए अपने रूह को अच्छी तरह से चार्ज करें। ऐसी जिस्म के सिलसिले में कहा गया कनाज से काम ले, दो मरतबा काफी है, हम शायद 20 मरतबा ये दरवाजा खोलते हैं। हाँ बोलिए। सुबह से नाश्ता शुरू होता है, चाय वाय का तो कोई हिसाब नहीं है, चाय बिस्किट का तो वो तो चलती रहती है। मौलाना साहब ये तो पानी है, वो तो खुद ही अपनी जगह बना लेते हैं, उसका तो कोई हिसाब और किताब नहीं। जहाँ कनात करने को कहा गया वहां पर तो हमसे कनात होती नहीं, इसलिए मुझ जैसा जो है वो हालत हो जाती है, वजन जो है वो 3 डिजिट में आ जाता है, जिसम जो है वो अपना एतदाल खो बैठता है। ठीक है मेरे भाई, जहाँ रूह के सिलसिले में हमसे कहा गया कि कनात न कर, जितना चाहेगा तुझे अता कर दिया जाएगा, वहां पर हमसे जो है वो इब्तदाई तरीन गिजा भी जो है वो तनावुल नहीं होती है। जरा सा चंद आयतों का बयान आए तो मुंह जो है वो परेशान हो जाते हैं, इसीलिए मैं आपसे कहता हूं मेरे भाई लिखेंगे तवज्जो में आपकी इजाफा होता चला जाएगा। तीन आयतें कुरान करीम, सूरह मुबारक है यूनुस 10वां सूरह, आयत का शुमारा है 12। सूरह मुबारक है जुमर 39 नंबर का सूरा है, आयत का शुमारा है 8 and 49। ये तीन आयतें इंशाल्लाह घर पर जाकर देखिएगा। अभी मैं आपको दुनिया में कहूँ कि आगा फला जगह पर कोई साहब है वो कर्जुल हसना दे रहे या वो फला जमीन है जो है वो सस्ते दामों पर दे रहे, तो कैसे आप मेरी बात सुनकर फकत खुदा हाफिज नहीं करेंगे, बाहर जाके मुझे पकड़ेंगे मौलाना साहब रबता नंबर तो दीजिए। हाँ तो मैंने रबता नंबर तो दे दिया है, फिर उसके बाद फोन भी करेंगे कि भाई कोई शय सस्ती नसीब हो रही है तो इंसान क्यों महरूम हो जाए। तो मेरे भाई इसी तरह से आखिरत है, जितना खुद अपने शौक का इजाफा करेंगे खुदा की बारगाह में गिड़गड़ाएंगे परवरदिगार अता कर देगा। तीनों आयतों का खुलासा यह है कि जब इंसान सुकून के आलम में होता है तो खुदा की याद से, बोलिए जी बुलंद आवाज से, गाफिल होता है, गाफिल होता है। पैसे की रिलम छेल है, जवानी की मस्ती है, हाँ कारोबार सुकून और इत्मीनान से,
मुल्क में भी अमन अमान पाया जाता हो, हमारे मुल्क और इस खित्ते में लोग अगर मौला को याद करते तो शायद बस औकात इस बिना पर के कब इस लाइट के बहरान से और कब इस पानी की परेशानियों से निजात मिल जाए। लेकिन थोड़ा ऐसे ममालिक में चले जाए कि जहां पर अल्हम्दुलिल्लाह पानी के लिहाज से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लाइट फरावान है, गैस मौजूद है, तो अब उसको कहें कि वो जब कहता है अलअजल अलअजल मौला या साहिब अज़मान, वो किस दिल से कह रहा होता है? अगर मारिफत नहीं हो तो इंसान को समझ में नहीं आ रहा होता। कहने का मकसद ये, इंसान की तबीयत की कंडीशन ये बयान की है, इस भंवर में फंसे, इस जिस्म के हिसार में फंसे इंसान की कैफियत ये कि अगर उसकी जिस्मानी जरूरतें पूरी हो रही हो तो उसे खुदा याद नहीं आता है। अब परवरदिगार मुताल उसे अपनी जानिब हिदायत देना चाहता है। रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, वइज़ा मस्सल इंसान ज़ुर्रुन, जब इसी इंसान पर सख्ती आती है तो ये तबीयत की कैद से और इस जाहिरी जिस्म की कैद से क्या करता है, अपने आप को बाहर निकालता है, रूह की तरफ मुतवज्जो होता है, अपने वजूद में जब झांकता है तो देखता है किसी को कोई बुला रहा है। तवज्जो चाहता हूं, कश्ती भंवर में फंस जाए, न टेलीफोन कॉल चल रही है, न SMS है, न किसी से राबिता हो पा रहा है और मौत इंसान को अपनी निगाहों के सामने आए तो इंसान के वजूद में एक उम्मीद की किरण है। यह है तौहीद फितरी, यानी तेरी फितरत में परवरदिगार मुताल ने अपनी जानिब आवाज को करार दिया है जो मुसलसल तुझे बुला रही होती है। इंसान आज अपने परवरदिगार की मुताल की जानिब वापस पलटा, फरमाया यह इंसान जब सख्ती में आता है अब खुदा को बुलाता है। क्या है फर्शे अज़ा का कमाल? तवज्जो चाहता हूं, फर्शे अज़ा का कमाल यह है कि कोई सख्ती नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन कुछ इस तरह से इंसान की दिल की आंखें खुल जाती है, कुछ इस तरह से तबीयत के भंवर से अपने आप को निकालता है कि सब कुछ होने के बावजूद सजदे में सर रखता है और गिड़गिड़ा कर कहता है अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दाअहु यक्शिफु हुसैन का चाहने वाला, इतनी निगाहें बुलंद हो जाती है कि दुनिया की अशिया पर भरोसा नहीं करता है, तबीयत के भंवर से अपने आप को निकाल पाता है। दिलों की बेदारी के लिए बुलंद आवाज से दुरूद पढ़ दे मोहम्मद रसूल अल्लाह। मेरे भाई इम्तिहान सख्त है, मान लीजिए इम्तिहान सख्त है और मखसूसन मैंने और आपने अपने लाइफ स्टाइल को इतना तब्दील कर दिया है कि अब बहुत सख्त है इम्तिहान। मर्ज का इब्तदाई मौके पर इलाज न करें, इम्तिहान सख्त है। 20 साल तक, जुमे का दिन है, 20 साल तक अली बिन महसियार अपने जमाने के इमाम की तलाश में करिया करिया कूचा कूचा अच्छे बैतुल्लाह की सआदत हासिल करे, कब मेरे जमाने के इमाम की मुझे ज्यारत नसीब होगी। यहां तक कि 20वां साल आया, खाने काबा में बैठा है, ऐसे में किसी ने कहा क्या चाहता है? कहा मैं अपने उस इमाम का दीदार चाहता हूं जो मेरी नजरों से गायब है। जवाब देने वाले ने, मौला का इल्ची है, मौला का नुमाइंदा है, कहा वो गायब नहीं है, तेरी बदअमली ने तुझे गायब कर रखा है, तेरी बदअमली ने तुझे गायब कर रखा है। अल-क़िस्सा मुख्तसर इमाम की खिदमत में पहुंचा। अब जो चाहता हूं चीजों, कोई मुझ जैसा इंसान नहीं है जो रोजे जुमा भी जमाने के इमाम को याद ना करे। अली बिन महज़ियार है, चंद सालों से अपने मौला आका की याद में तड़प रहा है, ऐसे में जब इमाम का दीदार मिला तो उस वक्त दिल की क्या कैफियत होगी जब इमाम की ये आवाज अली बिन महज़ियार के कानों में पड़ी। फरमाया ए अली बिन महज़ियार, कहां थे तुम? हम सुबह शाम तुम्हारा इंतजार कर रहे थे। मुझसे कहे मेरा मौला, मैं सर झुकाकर बैठ जाऊं। वो जो सुबह शाम अपने मौला वाका की याद में तड़प रहा है, उससे जमाने का इमाम फरमा रहे कहां है अली बिन महज़ियार, किधर थे तुम? तड़प के कहा आका मुझे कोई रहनुमाई नहीं थी जो मुझे आप तक पहुंचाती। इमाम ने सर झुकाया, जमीन पर एक खत खींची और उसके बाद फरमाया ऐसा नहीं है मेरे भाई, ऐसा नहीं। और फिर 3 अमराज की निशानदेही की। फर्श शिफा है, हॉस्पिटल है अजीजों, ये शिफा खाना है हुसैनी है जैनबी है जो मुझे और आपको शिफा अता करता है। 3 अमराज की निशानदेही की, तुम्हें माल की कसरत ने गाफिल कर दिया है, ज़ईफ मोमिनीन पर जबर और सितम करते हो, उन राबितों को और ताल्लुकात को तोड़े रखते हो कि जिन्हें परवरदिगार मुताल ने कायम करने का हुक्म दिया है। तकरार करें मेरे साथ, लिखते तो आप है नहीं,
कम अफराद नजर आते हैं अजीजों, लिखते अब है नहीं, अब तकरार करें बिस्मिल्लाह ताकि छोटा सा आपका इम्तिहान हो जाए। तीन अमराज की निशानदेही की, एक जी माल की कसरत में, माल चाहते हो जमा करें और बढ़ जाए हमारा माल। दो, जो ज़ईफ़ और नातवा है उस पर जुल्म सितम करते हो। हजरत शौहर की सेठ पर तो चलती नहीं है, वहां पे तो ऐसे सर झुका के बैठा रहता है, जितना गुस्सा है वो बेगम बच्चों पर उतार देता है, और तो कहीं गुस्सा आता नहीं है, बूढ़े माँ बाप पर अपना गुस्सा निकाल देता है। ज़ईफ़ और नातवा एक बेचारा फकीर मिस्कीन उसको डांट देता है, उसके साथ बदअखलाकी करता है। तीसरा मरज क्या है बोलिए, जिन राबितों को कायम करने का हुक्म दिया, माँ बाप से राबिता कायम होना चाहिए, औलाद से राबिता न टूटने पाए, रिश्तेदारों से राबिता न टूटने पाए, पड़ोसी का हक है, अहले महल्ला का हक है, तेरे जमाने का इमाम का हक है, जो रवाबित कायम करने को कहे हैं उन राबितों को इंसान कायम रखे। फरमाया तुम कायम नहीं रखते, तुम अपने मुताबिक जिंदगी बसर करते हो, बस आसान नहीं है। इंसान चाहते ना चाहते माल की मोहब्बत में मुस्तगरक हो जाता है। दुरूद पढ़ते मोहम्मद, अभी भी आप चले जाएं शुमाली इलाका जात में, हमारे मोमिनीन को जो वहां पर जिंदगी बसर करते हैं, देखें बहुत ज्यादा सब्जी का इस्तेमाल, फलों का इस्तेमाल बहुत ज्यादा है। माँ बाप पर ऐसी जो जैसा बनाना चाहें, आप दुनियावी एतबार से और उखरवी एतबार से अपने बच्चों को डिजाइन कर सकते हैं और बना सकते हैं, और कल को परवरदिगार मुताल की बारगाह में जवाब देना पड़े। आज रोजे जुमा है, सूरह मुबारक है जुमा, और सूरह मुबारक है मुनाफिकून की तिलावत की जाती है नमाज जुमा, दोनों ही सूरह 11-11 आयतों पर मुश्तमिल है। देखें दोनों की आखिरी आयत आपकी खिदमत में पढ़ रहा हूं। सूरह जुमा में परवरदिगार मुताल ऐलान फरमाता है, इज़ा राउ तिजारतन अव लहवन इन्फद्दु इलैह व तरकूका क़ाइमा। अल्लाह के रसूल के अस्हाब हैं, अल्लाह के रसूल खुतबा दे रहा है, ऐसे में जब कोई बिजनेस डेलीगेशन आया, पुराने जमाने के एतबार से वो ढोल धमाके बजाते थे, शोरम शारी करते थे कि हम पहुंच गए, खुतबा दे रहे हैं अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल को छोड़ दिया, कुरान करीम की आयत नाज़िल हुई, क्या कर रहे हो ये? बोल ए हबीब, कह दीजिए इन्हें, बहरहाल दुनिया तबीयत माल जाहिरी इज्जत मकाम मर्तबा गाड़ी बैंक बैलेंस अच्छे नर्म सोफे खूबसूरत पर्दे बहरहाल इंसान को लुभाते, इंसान को अपनी जानिब खींचते, और मैं क्या कर रहे हो? बोल माइंदल्लाह खैरुम मिन अल्लाह व मिन अत्तिजारा, बहुत बेहतर है जो अल्लाह की बारगाह से और उसके रसूल की बारगाह से मिल रहा है। अल्लाह खैरुर राज़िकीन, खुदा बेहतरीन रिज़्क देने वाला है। सूरह मुनाफिकून के आखिर में फरमाया, वा अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत। ए इंसान, ये चार दिन की दुनिया है, इस तबीयत के भंवर से अपने आप को निकाल। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम, सल्लि अला मुहम्मद, किताब शरीफ नहजुल बलागा में क्या खूब इरशाद फरमाते हैं, फरमाया क़ब्ल इसके कि तेरा जिस्म इस दुनिया से निकल और निकाला जाए, तेरे जिस्म को इस दुनिया से निकाला जाए, अली के चाहने वाले अपने दिल को इस दुनिया से निकाल ले। कितना खूबसूरत जुमला है, एक ना एक दिन जिस्म ने इस दुनिया को छोड़ देना है, उससे पहले यही फर्शे सा का कमाल है, इंसान रूह मुकैद है इस जिस्म में, लेकिन इंसान इस फर्शे सा पर आकर इस रूह को इस जिस्म की कैद से बाहर निकाल लेता है, उसकी दिल की आंखें देखने लगती है, उसे समझ में आने लगता है जिंदगी गुजारने का अंदाज। फरमाया खर्च कर ले मोमिन भाई, खुदा की राह में दे दे, अपनी आखिरत सवार ले, मिन क़ब्ल अन यातिया अहदकुमुल मौत, क़ब्ल इसके कि तेरी मौत वाकई हो जाए, और हम ये भी तुझे बता दें कि उस वक्त तू क्या कहेगा। फयकूल, उस वक्त ये तड़प के कहेगा, रब्बे लौला अख्खरतनी इला अजलिन क़रीब, परवरदिगार थोड़ी सी मोहलत दे, थोड़ी सी मोहलत दे, फसद्दक वकुम मिन सालिहीन, मैं भी खुदा की राह में दूंगा और सालिहीन में से हो जाऊंगा। जवाब परवरदिगार क्या है, وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا, جب کسی کی موت آ جاتی ہے اب کوئی مہلت نہیں ہے, وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اور خدا تمہارے عمل سے بخوبی واقف ہے, آج زندگی دے گا دوبارہ سے غفلت کی, آج اس کشتی کو دوبارہ سے خشکی کا کنارہ نظر آئے گا, تجھے تیرا خدا نظر نہیں آنے لگے گا۔ آؤ عزیزو, اس امتحان میں اور اس مہلت میں جو پروردگار متعال نے مجھے اور آپ کو عطا کی ہے, اپنے آپ کو بہتر بنا لیں۔ بہرحال جیسے کہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی, آخری تقریر ہے, علمی حوالے سے اپنے آپ کو بہتر بنائیے, مجلسوں میں شرکت کیجیے, مجلسوں میں شرکت کیجیے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میرے بھائی غور و فکر کے انداز کو بڑھائیے, اور اس کے کار اس سلسلے میں میں نے آپ کو طریقہ کار بیان کیا, بولیے ایک
जी सुनने के बाद फकत इक्तिफा ना करें सुनने पर, बल्कि क्या करें, थोड़ा सा उसे लिखें कि आज मजलिस में क्या पाया, तो पता चलेगा कितना मिला था। अगर ना वो जैसे जमीन के अंदर जो है वो क्या है, बड़े खजाने होते हैं लेकिन निकलते नहीं है, अंबिया इसीलिए है कि जमीन के खजानों को निकालें। तो मुझे तो मुझ जैसा खतीब तो मेरे ख्याल है यहां से ही नहीं जाता है, वो नीचे चला जाए बाद में निकालना बाद की बात है, यहां से जाए ये कमाल है ना अजीजों। तो बहरहाल अपने आप को थोड़ा सा बेहतर बनाना पड़ेगा, इन रास्तों को साफ करना पड़ेगा ताकि ये चीजें जा सके, और जब लिखेंगे तो आपको पता चलेगा क्या मिला मुझे आज के दिन में। लिखें, दूसरों से शेयर करें, उलमाए किराम को बयान करें। आहिस्ता आहिस्ता मैंने किसी तकरीर में पूरा प्रोसीजर बयान किया था, आहिस्ता आहिस्ता किताबों का शौक बढ़ जाएगा। एक मोमिन या मोमिना ने सवाल किया कि शहजादी के खुतबात आपने बयान किए, किसी किताब का हवाला दे दे, किताब मैं अपने साथ ले आया। और मैं समझता हूँ कि बहरहाल ये अच्छा कदम है। राइटर है इसके आयतुल्ला सैयद मोहम्मद काजिम कज़विनी, और इन्होंने मुख्तलिफ आइमा अलैहिस्सलाम पर सीरत की किताबों को लिखा है इसी नाम से, मिनल महद इलल लह, यानी इब्तदाई जिंदगी से आखिरी जिंदगी तक। इसी तरह से इन्होंने शहजादी ज़ैनब कुबरा, अकीले बनी हाशिम, शरीकतुल हुसैन, एक बुलंद आवाज से दुरूद पढ़ दे मोहम्मद की। बहरहाल इस किताब को लिखा है अजीजो किताबों से शगफ, उलमा की बैठक, आहिस्ता आहिस्ता जब कान में अच्छी आवाजें पड़ेंगी, आंखों को अच्छा दिखाई देगा, मेरे और आपकी जिंदगी में बेहतरी आ जाएगी। किसी एक तकरीर में मैंने कहा था कि बहरहाल खुदा की बारगाह में गिड़गड़ाना, दुआ, इस्तिगफार, नमाजों को अव्वल वक्त पर बजा लाना और कुरान करीम की तिलावत। लेकिन मसला अजीजो, एक मोमिन ने कहा, मौलाना साहब सुनते ऐसा लगता है बिल्कुल वही कैफियत है जो इस वक्त हमारी है, नियत करते हैं कि कुरान का एक सफा पढ़ूंगा, एक सफा छोड़ दे अजीजो, नियत करके एक आयत पढ़ूंगा। मौलाना साहब इसकी क्या वजह है कि रेगुलर नहीं पढ़ पाता, दो दिन पढ़ दो फिर हालत जो है वो बुरी हो जाती है। इसके लिए उलमाए अखलाक बयान करते हैं हमारा शाकिला, ये जो मैंने और आपने अपने वजूद की जो बनावट है ना, जो आदतें हमने डेवलप की हुई है, वो आदतें मुझे और आपको इजाजत नहीं देती। मैं आपसे सवाल करता हूँ, जैसे दूध की चाय पीने की आदत हो बताइए, किसी को बोलने की जरूरत पड़ती है या उसके अंदर की आवाज होती है, बोलिए। कभी जाकर डॉक्टर हजार से पूछ भी ले, मेरे भाई मैं भी आपकी तरह बहुत इस चाय को यहाँ पर पीता हूँ लेकिन बहुत नुकसानदेह है, बुलंद आवाज से दुरूद पढ़ते मोहम्मद रुकिया। कहेंगे अल्लाह इस मौलाना से बचाए, आखिरत तो क्या सवारेगा, सारी हमारी दुनिया और उसके मजे खराब करने पर तुला हुआ है, पेटीज इसने ले लिया, अच्छे खाने इसलिए ले लिए, एक दूध की चाय बची थी जो हमारे सर दर्द का इलाज थी वो भी हमसे लेना चाहता है। मेरे भाई चाय और फिर दूध वाली चाय, नूर अला नूर है, जरर अला जरर है, नुकसान के ऊपर नुकसान है, लेकिन कहाँ है सुनने वाला कान, और क्या हुआ है, डिवेलप कर लिया हमने अपने अपने वजूद को, ऐसे डिवेलप कर लिया, बना ऐसे लिया है। वगैरह इसी माशरे में ऐसे मोमिन को जानता हूं, आ जाइए मोबाइल चाहे ना चाहे ऐसी जो हर मोमिन दो घंटे मोमिना दो घंटे मोबाइल यूज कर रही, पूरे दिन के औकात पर जहां से कोई फुर्सत का वक्त मिला मोबाइल, जहां फुर्सत का वक्त बोला मोबाइल, ऐसा है या नहीं, अपने वजूद को ऐसे डेवलप कर लिया। लिहाजा अच्छा सुनने के बावजूद और खुदा की बारगाह में गिड़गिड़ाने के बावजूद चेंज नहीं आ पा रहा है, कुछ इलेक्ट्रिक शॉक्स चाहिए। आज परवरदिगार ने उनमें से दो शॉक मुझे दिए, वाकई नसीब से जिंदगी बदल जाती है, इंसान रोता है, तड़पता है। मैंने पिछले सालों में भी अर्ज किया, चार किस्म के लोगों से मिली है, एक वो कि जो जिस्मानी एतबार से माजूर है, आज नमाज जुमा में एक मोमिन मिला जिसके पास आंखें नहीं थी, मैंने उसके साथ 10 मिनट गुजारे अजीजो, 10 मिनट कसम ब खुदा। आप ऐसा करें, आप जब बाहर निकले एक मिनट के लिए अपनी आंखों को बंद कर लें और चलना शुरू कीजिए। इलेक्ट्रिक शॉक चाहिए अजीजो मुझे और आपको, कायनात की ये वो हकीकत है जो हम देखते ही नहीं है, गाफिल है इससे। प्लान बनाकर जाइए ऐसे इदारों में जहां पर कोई ऐसा इंसान रहता है जो देख नहीं पाता, जो सुन नहीं पाता, जिसके हाथों और पैरों में डिफेक्ट है, जिसकी माँ मुसलसल रो रही है, जिसका बाप मुसलसल गिरिया कोना है, ताकि शायद मैं और आप शुक्र बजा ला सके उस सलामती का जो परवरदिगार मुकाम ने मुझे और आपको अता की है। इतने सुकून से देख पाते हैं, इतना सुकून से सुन पाते हैं, इतना सुकून से टेस्ट कर पाते हैं, इसी खातिर दी ऐसी जो आंखें कि इंसान गुनाह करे। बस अगर अपने हाथ से डिजाइन शुदा अपनी पिक्चर को बदलना चाहते हैं ऐसी जो मुलाकात कीजिए ऐसे लोगों से, दो हॉस्पिटल्स जाइए। आज ही परवरदिगार मुकाल ने अजीजों मुझे ये मौका भी इनायत किया,
कसम बखुदा जो अफराद मेरे साथ भी थे वो खुद भी देख रहे थे, आंखों में आंसू थे। इंसान बोल नहीं पाता है, बोल रहा होता है हमें सुनाई नहीं देता है, कुछ कहना चाह रहा होता है सगे बेटे को समझ में नहीं आता मेरे बाप की क्या ख्वाहिश है। किस दिन का इंतजार कर रहे हैं और आप किस जवानी पर इफ्तिखार करते हैं अली के चाहने वाले, किस जाने किस पर इतरा रहा है। जाए ओल्ड हाउस, उन बूढ़े लोगों से मिले जो जाहिरी एतबार से ये नारा बुलंद कर रहे थे कि हमारी सारी दुनिया हमारी औलाद की खातिर है, क्योंकि रब के बताए हुए तरीके के मुताबिक दुनिया नहीं सजाई, आज वही औलाद उन्हें उठाकर ओल्ड हाउस छोड़ आई है। और वो रो रहे हैं कि कैसा बेटा है, कैसी बेटी है, तुम उससे मिलना भी नहीं चाहती है। ऐ बूढ़े बाप, ऐ बूढ़ी माँ, तूने अहले बैत के बताए हुए तरीके के मुताबिक उनके दिल में मोहब्बत का बीज नहीं बोया। अगर ना गरीब होता है इंसान, फकीर होता है। अगर अहले बैत की चाहत के मुताबिक अपने बच्चों की तरबियत करे, मैं जानता हूं ऐसी औलाद को अमेरिका में रहती है, जो रोजाना रोजाना एवरी डे डे हर दिन अपने माँ और बाप से बात ना करे, उसका दिन नहीं गुजरता है, उसका दिन नहीं गुजरता है। तरबियत कीजिए ऐसी अपने बच्चों की। और चौथी और आखिरी शय जो इलेक्ट्रिक शॉक है मुझे और आपको बदल देती है, कब्रिस्तान, कफन, तशिए जनाजा। जितना इन चीजों को अपनी जिंदगी में बढ़ा देंगे परवरदिगार मुताला अता करेगा, अता करेगा। शहजादी ने किस सख्ती के आलम में, तवज्जो चाहता हूं, शाम शाम शाम, मेरा वक्त मुकम्मल हो गया अजीजों, हत्ता शाम वाले ये नहीं जानते थे, तवज्जो चाहता हूं, ये नहीं जानते थे अहले बैत है कौन। मेरे मौला का अल्लाह के रसूल से रिश्ता क्या है, सब चीजें जो है वो गलत उन्हें बयान की गई थी। अपने आप को अल्लाह के रसूल का वारिस बनाकर बनी उमैया ने पेश किया, और इस कदर अहले बैत की शान में नाज़ेबा कलिमात की शिद्दत के साथ नफरत रखता था शाम का रहने वाला अहले बैत से, जैसे कोई दुश्मन खुदा से नफरत रखता हो। शामी का वाकया देखिए, जब आया था मदीने में किस तरह से मेरे मौला की शान में नाज़ेबा कलिमात कहे इमाम ने अपने किरदार से उसे पलटाया, और फिक्री एतबार से उनके दिलो दिमाग पर इस तरह से पट्टियां बांध दी गई थी अजीजों कि कुछ सजवाई नहीं देता था शामी को। उसकी दुनिया बस झुका हुआ है उस जानवर की तरह कि जिसका सर झुका हुआ होता है, कुछ समझ में नहीं आता। रोज़ के दिन जुमे की नमाज पढ़ रहा है। मेरे मौला के एक चाहने वाला कहते हैं, जनाब मसूदी ने अपनी तारीफ की किताब में इस वाक्य को लिखा है, कहते हैं कि इस काम से जो है वो शाम पहुंचा, सवारी का जानवर है, सामने से एक शामी आया, अरे ये तो सिफीन में मुकाबला करते हुए मुझसे छूटा था, ये तो मेरा जानवर है सवारी, ये ऊंट मेरा है, और लेकर चलते बना। एक मरतबा लड़ाई हो गई, अमीर शाम के सामने इस वाक्य को पेश किया गया, भाई किसका है ये सवारी का जानवर किसका है। अजीजों उस फर्द ने 50 आदमी खड़े कर दिए जो आगे बढ़कर कहने लगे ये ऊंटनी इसकी है, ये ऊंटनी इसकी है, ये ऊंटनी इसकी है, ये ऊंटनी, हर एक ने गवाही दी, आखिर में फैसला उसके हक में हो गया। तड़प कर ये कूफे का रहने वाला कहता है अमीर शाम से, अमीर शाम मुझे इतना बता दे, तूने फैसला तो दे दिया उसके हक में, अमीर शाम ने फैसला भी दे दिया, मुझे सिर्फ इतना बता दे इसको जरा सा देख ले भाई, ये ऊंटनी नहीं है, ऊंट है। काली को जाके खबर दे मेरे चाहने वाले ऐसे है, ऐसे कोई गरज नहीं है, बुध का दिन है, मंगल का दिन है, उन्हें नमाज पढ़नी है। उनके दिल और दिमाग पर बनी उमैया ने इस तरह पट्टियां चढ़ा दी, उन्हें इससे कोई गरज नहीं है, इस तरह से दुनिया के पुजारे हैं। यही सबब है मेरा मौला तड़पता है किताब शरीफ नहजुल बलागा में कि वो बातिल पर इस तरह से इकट्ठा है। तुम अली इब्ने अबी तालिब हक के लिए बुलाता है, क्यों अली की आवाज पर लब्बैक नहीं कहते हो। वो शाम जिसे इतना दूर कर दिया था दर अहले बैत से, शहजादी ने देखिए किस तरह से शाम में इंकलाब बर्पा किया, किस तरह से सैयद सज्जाद ने इंकलाब बर्पा किया। और मैं और आप इतना कुछ जानने के बाद अगर कोताही करें खुदा की बारगाह में क्या जवाब देंगे। अपनी जिंदगियों में बेहतरी लाने की कोशिश कीजिए, परवरदिगार मुताल महरूम नहीं फरमाएगा। और शहजादी के इस वादे को सजा कर रखिए अजीज, जिस फील्ड में भी है मेरे भाई बेहतरी की तरफ जाए, हमें इस दुनिया का निजाम सालेहीन के हाथों में वापस पलटाना है। मौला व आका जो पर्दे गैब में है उनके हाथों में इस दुनिया के निजाम ने जाना है। जो भी जगह है आपके पास उसमें सबसे बुलंदी पर जाने की कोशिश कीजिए, और अपनी हर शय को आज के बाद, ये मेरी गाड़ी नहीं है हुसैनी गाड़ी है, ये मेरा कारोबार नहीं है मौला व आका का कारोबार है,
ये मेरी मस्जिद नहीं है, मेरा इमाम बारगाह नहीं है, मेरा मदरसा नहीं है, मेरा जुलूस का परमिट नहीं है, सबका सब अली इब्न अबी तालिब और उनकी औलाद का है, मेरे मौला का है, वो क्या चाहते हैं? और जितने महाज पर दुश्मन हमला कर रहे थे, जो हर महाज पर बिस्मिल्लाह कीजिए मेरे भाई, वलवला जज्बा शौक लगन अपने वजूद में पैदा कीजिए, सुस्ती की जिंदगी से बाहर निकलिए, अपना वक्त जाया करना छोड़ दीजिए, देखिए खुदा क्या इत्मीनान आपको अता करेगा। मेरी माए और बहने अपनी अपनी जगह पर, जो जिस जगह पर ऐसी जो मोची है, तू मेरे भाई जुल्म सितम छोड़ दे, फ्रॉड छोड़ दे, फरेबकारी छोड़ दे, शायद के जमाने का इमाम तेरे दीदार को आ जाए। क्या चाहिए अजीजो इससे बढ़कर तुझे? स्वीपर है, झाड़ू लगाता है, अफसोस होता है अजीजो, कल रात में अपने दोस्तों से अर्ज कर रहा कि हम तो दूसरों की शानों से बोझ हटाने के लिए आए हैं, हम मकतब अहले बैत के चाहने वाले हैं, चेबर असद के हम बोझ बढ़ा दें। मेरे भाई आज के बाद अपने रोड्स, अपने जैसे कह सकते कंपार्टमेंट्स, अपने, मैं हैरान हूं अजीजो, मुसलमान रहते हैं इस मुल्क में, अली के चाहने वाले रहते हैं, क्या कर रहे हैं मैं और आप? जुल्म सितम छोड़ दे अजीजो, अपने घर को तो साफ देखना चाहता है लेकिन खिड़की से एरा गहरा जो समझ में आता है फेंकता चला जाता है, खुदा को क्या जवाब देंगे? पान आप तनावल करते हैं, मुझे नहीं मालूम उसके क्या नुकसान आते हैं, लेकिन उसके असरात हर गली कौन पूछे कि ये क्या, ये कैसा अली का चाहने वाला, इसे समझ में नहीं आता, ये जुल्म है, ये दूसरे के हक की अदायगी में कोताही है। खुदा से मांगेंगे ऐसी जो जाहिरी एतबार से भी मैं और आप साफ सुथरे होते चले जाएंगे, बातनी एतबार से भी मेरे और आपके वजूद में, और ये शहजादी का वादा है, दुश्मन ताकतें जितना मिटाने चाहेंगी उतना इस जिक्र को परवरदिगार मुताल बुलंदी अता करने वाला है। देखिए शहजादी के इन कलिमात को पढ़ते हुए रब्त मसाइब देना चाहूंगा, वो वक्त आया अजीजों के शहजादी की आंखों में आंसू हैं, ज़बां पर ये जुमले हैं, ऐ यजीद ये तो जमाने का इनकलाब है कि मुझे तुझ जैसे आदमी से बात करने पर मजबूर होना पड़ा है, तुझे तो मैं बहुत छोटा और बेवकूफ समझती हूं, अलबत्ता तेरी सरजनिश को बड़ा काम और तेरी मलामत को एक अच्छी बात करार देती हूं। उससे मुखातिब होने की वजह सिर्फ यह है कि आंखों में आंसू उमंड रहे हैं और कलेजे से आहें निकल रही हैं, इस कदर हैरत का मकाम है कि वो खासान खुदा जिन्हें उसने इस जो शरफ देकर सरफराज फरमाया है, वही अफराद फतेह मक्का के दिन हमारे आजाद किए हुए शैतान सिफत गुरोह के हाथों तहे तह हो जाए। इतना बड़ा है अजीजों इस जमाने का इनकलाब, इतना सख्त है, आह दुश्मन की आस्तीन से अभी तक हमारे शहीदों का लहू टपक रहा है, आज भी इनके लबोदंदा पर हमारे गोश्त चबाने के निशानात मौजूद हैं। उफ उन कुश्तगान रहे तस्लीम के पाक व पाकीज़ा अजसाम, दामन सहरा में बेगोरू कफन पड़े। ऐ यज़ीद अगर आज हमें जंगी कैदी बनाकर तू समझ रहा है कि तूने कुछ हासिल कर लिया, तो याद रख कल तुझे इसके मुकाबले में सख्त नुकसान उठाना पड़ेगा। ये बात ना भूलना कि तू अपने आमाल की सूरत में जो भेजेगा बस वही पाएगा। रब्बुल आलमीन अपने बंदों पर जुल्म नहीं फरमाते, हम अल्लाह के सिवा न किसी के यहाँ अपना हाल कहते और न किसी के पास फरियाद लेकर चाहते, सिर्फ उसी की ज़ात पर हमारा भरोसा है, वही हम सब का मरकज़ एतमाद है। आओ अज़ीज़ो अपने एतमाद में, अपनी मोहब्बत में रब तबारक व तआला की नस्बत से इजाफा कीजिए और शहजादी के इन जुमलात को अपने वजूद पर सब तो सब कर लीजिए। अल्लाह का वादा है कि हक का कलिमा इसे परवरदिगार बुलंदी अता करने वाला है, न डरिए न घबराइए दुश्मन की जाहिरी ताकत और कुदरत को देखते हुए, अपने परवरदिगार पर उसकी हुज्जतों पर भरोसा करते हुए कदम आगे बढ़ाइए, परवरदिगार मुताल कामयाबी अता करेगा। शहजादी फरमाती है, सुन ऐ यजीद, हर तरह की सही और कोशिश में कोई दकीके उठाकर न रखना, अपनी सियासी जिद्दोजहद को मजीद तेज कर दे और हाँ सारी हसरतें निकाल ले, तमाम आरजुएं पूरी कर ले, उसके बावजूद अली की बेटी ये ऐलान करती है जालिम के दरबार में, याद रखना तू हमारी शोहरत को कम कर सकता है और ना वो मकबूलियत जो पाकीज़ा दिलों में है उसे मिटा सकता है, फिर ये भी तेरे बस में नहीं है कि तू हमारी फिक्र को फैलने और हमारे पैगाम को नशर होने से रोक दे, नीज तू हमारे मकसद की गहराई तक पहुंचने और गरोज़ ग़ायत की गहराई और गहराई को समझने से भी कासिर है। यजीद तेरी फिक्र गलत है, तेरी राय खाम है, तेरी जिंदगी के महज चंद दिन बाकी रह गए, तेरी बसात उलटने वाली है और बहुत जल्द तेरे साथियों का शिराजा भी बिखरने वाला है, इसके अलावा वो दिन करीब है जब मुनादी आवाज देगा और हातिफ गैबी की सदा आएगी कि जालिमों पर खुदा की लानत हो, अला लानतुल्लाह अला जालिमीन,
और हम दो सपास अल्लाह के लिए है कि जिसने हमारे बुजुर्गों को सआदत और मगफिरत से नवाजा और हमारे बाद में आने वाले लोगों को शहादत और रहमत से मुजय्यन किया, और हम अल्लाह की बारगाह में उनके सवाब के पूरा होने का और उसमें मजीद और खुदा की बारगाह में मजीद और उसमें इजाफा होने का तकाजा करते हैं और इससे ये तलब करते हैं कि उनके वारिसों और जानशीनों को अपने हुस्न करम से बहरामंद फरमाए। यकीनन वो बड़ा मुशफिक और हद दर्जा मेहरबान है, हमारे लिए हमारा अल्लाह काफ़ी है और वही बेहतरीन कारसाज़ है। जिस शहजादी ने शाम के दरबार में कुछ इस तरह से कलिमे हक को बयान किया कि शामियों को, कुछ जिन्हें अभी तक नहीं जानते थे अहले बैत अतहार के मकाम और मर्तबे का, पता चला यजीद मजबूर हुआ अजीजों घुटने टेकने पर और रहती दुनिया तक आने वाले इंसानों के लिए। हुसैन की बहन ने कलिमे हक की आवाज उसके कानों तक पहुंचने के असबाब की फराहमी कर दी है। मेरे और आपकी जिम्मेदारी है कि सिलसिले में कोशिश करें और कबल इसके कि जिंदगी खत्म हो अपने आप को लिकाउल्लाह के लिए आमादा कर लें। अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह व अला अरवाह अल्लती अल्लाह बिफनाए عليك مني سلام الله أبدا وبقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني زیارت کو۔ شام میں عزیزو ظلم و ستم کی چکی میں اہل بیت اطہار کو کچھ یوں پیسا گیا کہ جب تک میرا چوتھا امام زندہ رہا روتا رہا، جب کبھی کھانا سامنے آتا میرے مولا گریہ فرما، جب کبھی کاسے آپ پر نگاہ پڑتی میرا مولا گریہ فرما، ہائے میرا بھوکا بابا۔ آئے میرا پیاسا بابا۔ نہیں معلوم عزیزو شام کی اذیتوں کو یاد کرتے ہوئے کس طرح سے گھٹ گھٹ کر سید سجاد نے گریہ کیا۔ ظالم کا دربار ہے، سونے کا دشت ہے، بابا کا کٹا سر ہے، چوبے خیزر آئے حسین کے یتیم، اس طرح سے نوک نیزہ پر بلند دشت میں موجود بابا کے سر پر جب جناب سکینہ کی نگاہ پڑتی ہو، اس طرح سے شہزادی فریاد بلند کرتی ہوگی۔ عزیزو شہزادی سے نیابت لے کر اپنے مولا کو سلام کرو، کوشش کرو پروردگار آنکھوں کو آنسو عطا کر دے۔ اس تڑپتے دل کے ساتھ شہزادی کہتی ہوگی، بابا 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 کب سکینہ کو تیری آغوش ملے گی بابا، محبت عزیز و میرے مولا کو جناب سکینہ سے۔ اور آج جو خواب آپ کی خدمت میں ذکر کرنا چاہتا ہوں عزیز و معتبر مقاتل میں یہ خواب موجود ہے، محسوس ہوتا ہے فاطمہ زہرا کو بھی اپنی سکینہ سے بہت محبت،
जब रोती आंखें देखी मेरे मौला ने वक्त आखिर फरमाया था सकीना ना रो तेरा बाप नहीं देख सकता तेरी आंखों में आंसू। खुदा इन आवाजों पर अपनी रहमत नाज़िल फरमा। मेरे भाई रोना नहीं आता रोने की शक्ल बना ले बुलंद आवाज से रो उस तरह से गिरिया कर जैसे बूढ़ी माँ जवां बेटे के लाशे पर रोती है। ऐ शहजादी सकीना ऐ बाबुल हवाइज बीबी ये खताकार गुनहगार अपने हाथ आपकी बारगाह में फैलाए हुए अपने बाबा की बारगाह में हमारे लिए सिफारिश कर दीजिए। जो शहजादी की नियाबत में अपने मौला वाका को सलाम भेजे अस्सलामो अलल हुसैन अला अली इब्ने हुसैन वाला औलाद हुसैन वाला साहब हुसैन शाम है कैद खाना है जनाब सकीना है रात का वक्त है कुछ खाके आलम में इस मंजर को देखा आसमान से कुछ सवारियां जमीन की जानिब आ रही है उनमें कुछ पाक दामन हस्तियां हैं जिन्हें उनके खादिमों ने अपने हाथ में लिया हुआ। ऐसे में एक शख्स चला और आने के बाद कहा करीब पहुंचा जनाब सकीना के और आने के बाद कहने लगा ऐ बीबी अल्लाह के रसूल आपको सलाम भेजते जनाब सकीना ने जवाब सलाम दिया पूछा तू कौन है मैं बहिश्ती खादिम हूँ ये हस्तियां कौन है जवाब दिया ये जनाब आदम अबुल बशर है ये जनाब इब्राहिम है ये जनाब मूसा है ये हजरत ईसा है। बीबी फरमाती है जो बुलंद आवाज से क्रिया कीजिएगा बीबी फरमाती है मेरी निगाह एक हस्ती पर पड़ी जिन्होंने अपने महासन अपने हाथों में लिए हुए चंद कदम नहीं चलते थे जमीन पर बैठ जाते थे। मैंने पूछा ये कौन है जवाब दिया ये आपके जान रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफा है। पूछा ये कहाँ जा रहे हैं जवाब दिया ये सब के सब अपने हुसैन की जियारत को आए ये सब के सब अपने हुसैन की जियारत को आए। भी बीचा कहती है मैंने चाहा आगे बढ़कर अल्लाह के रसूल की खिदमत में जाऊं और अपनी मजलूमियत का जिक्र करूं ऐसे में मैंने देखा आसमान से कुछ औरतें आ रही हैं जिनमें पाक दामन बीबियां मौजूद है। मैंने पूछा ये कौन है जवाब दिया ये हजरत हव्वा है ये हजरत आसिया है ये हजरत मरियम है ये हजरत खदीजा है। बीबी कहती है मेरी निगाह एक मुअज्जमा पर पड़ी जिन्होंने अपने हाथ अपने सर पर रखे हुए थे कुछ कदम नहीं चलते थे जमीन पर बैठ जाती थी बीबी। मैंने सवाल किया ये मुअज्जमा कौन है जवाब दिया गया ये आपकी दादी फातिमा जहरा हुसैन की माँ है। जनाब सकीना दौड़ती हुई चली अजीजो चार जुमले मरसिए के पड़े खुदा इन आवाजों पर अपनी रहमत नाजिल करे अजीजो।
जितना बुलंद आवाज से रोएगा इंसान खुदा की बारगाह से अजर पाएगा। चार मरसिए के जुमले पड़े अजीजो फातिमा जहरा न सुन पाई, आगे बढ़कर जनाबे सकीना ने बयान किया, या उम्मता जहदु अल्लाह हक्कना, दादी दादी फातिमा जहरा, दादी हमारे हक का इनकार कर दिया गया, या उम्मता बददु अल्लाह शमलना, दादी हमारी जमीयत को पराकंदा कर दिया गया, मेरा अली अकबर, मेरा अली असगर, मेरे चचा अब्बास, अजरकुम अल्लाह। तीसरा जुमला इंशाल्लाह बुलंद आवाज से गिरिया कीजिएगा, अजीजों मेरी माए और बहने अपने पर्दे का ख्याल रखे, ए हुसैन पर रोने वाले अपनी आंखों की हिफाजत करना, ए तड़प के कहा दादी इस्तबाहु अल्लाह हरीबना, दादी हमारी हुरमत को बाबाल किया, हमारी हद के हुरमत की गई, अरे दिन की रोशनी में ए पर्दे के आलम में जिन्हें चाहने वालों ने ना देखा हो, रात की तारीकी में पर्दे के आलम में जिन्हें चाहने वालों ने ना देखा हो, दिन की रोशनी थी उफार शाम के बाजार, अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह जालिम का दरबार। आजीजो बस चौथा जुमला तड़प के कहा, या उम्मता कतलू अल्लाह हुसैन अबाना, दादी मेरा बाबा हुसैन मारा गया, दादी मेरा बाबा मार डाला इन्होंने। उस मौके पर फातिमे जहरा की आवाज कुफी सऊद किया, सुखैना बेटा सकीना रुक जा, तूने मेरे दिल की रगों को, तूने मेरे कल्ब को, देख ये तेरे बाबा हुसैन का खून भरा कुर्ता, जब तक महशर में खुदा की बारगाह में ना पहुंच जाए फातिमा जहरा के साथ रहेगा, खुदा की बारगाह में शिकायत। जिंदगी बाकी रह गई तेरी इताअत में बसर करने की तौफीक अता परवरदिगार, मोमिनीन मोमिनात अपने दिलों में हाजतें लिए हुए हैं, अजीजों इन आंसुओं को जो बहते बह रहे होते हैं रुखसार पर ना साफ किया कर, जिस जगह से गुजरते इंसान को पाकिजगी का तोहफा अदा करते हैं परवरदिगार, मोमिनीन मोमिना अपने दिलों में हाजतें लिए हुए हर वो हाजत जिसका पूरा होना तेरी मसलहत में कबूल मकबूल फरमा। वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का जो मरीज है खुसूसियत से इल्तिमास से दुआ के लिए कहा है, परवरदिगार हम सब अमराज रूहानी में मुब्तला, हम सबको शिफाए कामिला व आजिला अता फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का जो रिज़्क़ के सिलसिले में परेशान है उनकी परेशानियाँ दूर फरमा, तेरी राह में काम आने वाला रिज़्क़ साहिबान ईमान को पाक व पाकीज़ा तैयब बाबरकत रिज़्क़, दूसरों को मुश्किलात से निकालने वाला रिज़्क़ ज्यादा से ज्यादा अता फरमा, रिज़्क़ हराम की लानत से तमाम साहिबान ईमान को महफूज फरमा, हम सबको अपनी पाक दामनी की खुसूसियत से नौजवानी में अपनी पाक दामनी की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमा, माँ बाप को सही तरह से बच्चों की निस्बत से जो जिम्मेदारियाँ हैं उन्हें अदा करने की तौफीक अता फरमा, कारामद हमसर मोमिन और मोमिन लड़कियों लड़कों और लड़कियों को कारामद हमसर दुनिया और आखिरत के लिए मुफीद मददगार हमसर अता फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद व आले मोहम्मद का जो तेरी बारगाह में औलाद के मुतमन्नी है उन्हें सालेह औलाद अता फरमा, परवरदिगार जिन्हें तूने औलाद का अजीम सरमाया अता किया अपने बच्चों की अच्छे तरीके से तरबियत करने की हम सबको तौफीक अता फरमा, यतीमान आले मोहम्मद की किफालत करने वाले उलमाए किराम मराजे इज़ाम रहबरान इज़ाम का साया हमारे सरों पर कायम व दाइम फरमा, उनकी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने की तौफीक अता फरमा, इंकलाब इस्लामी की हिफाजत फरमा, इस साल और हर साल तेरे घर की तेरे नबी के घर की अहले बैत अलैहिस्सलाम की मज़ारात मुक़द्दसा की मख़सूसन सरज़मीन करबला की
مخصوص ایام اربعین میں پاک پیادہ زیارت بجا لانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. دنیا میں جہاں کہیں پاکیزہ فطرت انسان مسلمان ہے، در کرار کے چاہنے والے حسین کے ماتمدار آباد ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. جو دشمن سے برسر پیکار ہے دشمنوں پر فتح و نصرت و کامیابی و کامرانی عطا فرما. واسطہ محمد و آل محمد کا پروردگار، اس سلسلے میں جو ہماری ذمہ داری بنتی ہے بطریق احسن بجا لانے کی توفیق عطا فرما. خصوصیت سے کشمیر کے مسلمان، یمن کے مومنین اور دیگر جتنے مسلم خطے ہیں، میرے پروردگار تمام مظلومین عالم کو ظالموں کے چنگل سے نجات عطا فرما. ظالم اگر قابل ہدایت ہے تو ہدایت، اگر میں اسی لمحے اسی موقع نیز تو نابود فرما. اے میرے پروردگار ظالم کے مکر کو اسی کی جانب واپس پلٹا دے، اسے سوچنے سمجھنے کی طاقت اس سے چھین لے، اس کی نسلوں کو منقطع کر دے. اے میرے پروردگار تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، جو تیری محبت میں اسیری کی زندگی بسر کر رہے، قید و بند کی صعوبتوں سے نجات عطا فرما. جنہیں تیری محبت میں درجۂ شہادت ملا ان کے درجات عالی اور بلند فرما. عزیز و صدق دل سے ہاتھوں کو خدا کی بارگاہ میں بلند کر کے اس دعا کو طلب کریں. پروردگار دنیا فانی ہے، ایک نہ ایک دن ہم سب نے اس دنیا سے چلے جانا ہے. جو کچھ اس قلیل سی دنیا میں تو نے ہمیں عطا کیا ہے، سب کا سب فرزند زہرا زمانے کے امام کی راہ میں خرچ کرتے ہوئے ہم سب کو درجۂ شہادت عطا فرما. ہم سب کو درجۂ شہادت عطا فرما. مملکت خداداد پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا دے. جس ملک پر ہم پر ظلم و ستم کر رہے ہیں اسے ہم پر مسلط نہ فرما. اس دھرتی سے پاکیزہ فطرت سے اہل بیت اطہار سے محبت کرنے والے حکمراں عطا فرما. واسطہ محمد و آل محمد کا قلب مطہر امام زمان کو ہم سے راضی و خوشنود فرما. ہمارا شمار آپ کے اعوان و انصار میں فرما اور آپ کے ظہور میں تعجیل فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بہرحال چونکہ پورا عشرہ گزر گیا اور ہم نے اپنے محسنوں کو یاد نہیں کیا، کسی بھی حوالے سے عزیزو اس بزم کے سجانے کے کاوشیں کرتے کرتے اس دنیا سے جانے والے اور تمام شہداء اسلام کے لیے، اول کائنات سے آخر کائنات تک آنے والے تمام شہداء اسلام کے لیے، ایک مرتبہ سورہ الحمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الاحياء منهم والاموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، انك مجيب الدعوات، انك على كل شيء قدير، برحمتك يا رحمن.